guys, how are you all doing? So finally we have Samsung Galaxy M32 over here. So what are we waiting for? Let us begin its unboxing. सबसे पहले इसके एजेस पे कट लगा लेते हैं प्लास्टिक कवर को हटाने के लिए, जिसके बाद हम हटाएंगे इसका बॉक्स कुछ इस तरह से। बॉक्स के अंदर ये है हमारा एक छोटा सा पतला सा बॉक्स। आइए उठाते हैं इसे और देखते हैं है क्या इसमें। सो गाइज यहाँ हमें मिल रहा है एक सिम एजेक्टर टूल, आप देख पा रहे हैं। इसके अंदर है कुछ पेपर वर्क, यूजर मैनुअल, सैमसंग की ब्रांडिंग के साथ। तुम्हारा कोई काम नहीं है, तुम जाओ वापस डब्बे में। वाओ, ये रहा हमारा Samsung Galaxy M32। इसे भी रखना होगा अभी फिलहाल साइड में। अदर बॉक्स कंटेंट की बात करें तो ये रहा हमारा 15 वॉट का फास्ट चार्जर और ये है हमारी USB Type-C 2.0 ऑन द गो USB केबल। इन एक्सेसरीज को रखते हैं वापस बॉक्स में और हाथ में लेते हैं अपना प्यारा सा स्मार्टफोन और हटाते हैं इसकी प्लास्टिक कवरिंग और हटा लेते हैं इसका स्टिकर जो कि लगा हुआ है यहाँ कुछ इस तरह से। 3D डिजाइन की बात करें तो यहाँ आप देख पा रहे हैं ऊपर लेफ्ट साइड में मिल रहा है हमें क्वाड कैमरा सेटअप। आपको इसके नीचे मिल रहा है एक इनबिल्ट रेनबो। जस्ट किडिंग गाइस, आप देख पा रहे हैं इसका ग्लॉसी फिनिश बहुत ही ज्यादा है, आपको एक रेनबो फॉर्मेशन से दिख रही है। यहाँ बात करें फ्रंट की तो यहाँ आपको मिल रही है सुपर एमोलेड स्क्रीन 6.4 इंचेस की। आप देख पा रहे हैं यहाँ हमें मिल रहा है वाटर ड्रॉप स्टाइल में हमारा सेल्फी कैमरा। फ्रेंड्स, टू बी ऑनेस्ट मुझे डिस्प्ले बहुत ही ज्यादा पसंद आई Samsung Galaxy M32 की। यहाँ सुपर एमोलेड स्क्रीन के साथ मिल रहा है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। बात करें स्मार्टफोन के प्लेटफॉर्म की तो यहाँ आपको मिल रहा है Android 11 One UI 3.1 का ऑपरेटिंग सिस्टम, साथ ही MediaTek Helio G85 का चिपसेट। सीपीयू अपना वही ऑक्टा कोर, जीपीयू में मिल रहा है Mali G52 MC2 का सपोर्ट, यानी प्लेटफॉर्म सॉलिड है इसका। बात करें प्लेटफॉर्म की तो मैं यहाँ MediaTek Helio G95 के प्रोसेसर को मिस तो करूंगा थोड़ा सा, लेकिन फिर भी ठीक है। यहाँ आप हैवी गेमिंग कर सकते हैं, फोटो एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग कुछ भी करें, मल्टीमीडिया फुल चलाएं, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला। बात करें रियर डिजाइनिंग की तो बहुत ही अच्छा है, ग्लॉसी फिनिश मुझे बहुत पसंद आया, इन हैंड फील भी जबरदस्त है। आइए अब बात करते हैं इसके कैमरा की तो यहाँ क्वाड कैमरा सेटअप मिल रहा है रियर में, जिसमें 48 मेगापिक्सल का वाइड, 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड, 5 मेगापिक्सल मैक्रो और डेप्थ में 5 मेगापिक्सल। बात करें फ्रंट कैमरा की तो यहाँ आपको वाटर ड्रॉप स्टाइल में मिल रहा है 20 मेगापिक्सल का कैमरा। आपकी स्क्रीन पर ये रहे कुछ पिक्चर सैंपल्स जो कि इसके ही कैमरा से लिए गए हैं। सो गाइस, ओवरऑल इसका कैमरा बहुत ही जबरदस्त है। आप यहाँ 1080 पिक्सल पे 30 FPS के रेट पे वीडियो बना सकते हैं, सेल्फी कैमरा से भी, रियर कैमरा से भी। LED फ्लैश भी इसका काफी ब्राइट है और पैनोरामा और HDR का सपोर्ट भी है। यहाँ स्मार्टफोन में आपको मिल जाता है एक 3.5 mm का जैक और एक लाउड स्पीकर। यहाँ आपको इन डिस्प्ले नहीं बल्कि साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल रहा है और बैटरी में 6000 mAh की दमदार बैटरी। बात करें स्मार्टफोन के कनेक्टिविटी की तो यहाँ आपको वाईफाई, ड्यूल बैंड, वाईफाई डायरेक्ट, हॉटस्पॉट, ब्लूटूथ 5.0, GPS, NFC सभी का सपोर्ट मिल रहा है। बात करें सिम स्लॉटिंग की तो ड्यूल सिम का सपोर्ट मिल रहा है Samsung Galaxy M32 में आपको। बात करें स्मार्टफोन के वेरिएंट्स की तो दो वेरिएंट्स अवेलेबल होंगे इसके, 4GB रैम 64GB रोम के साथ और 6GB रैम 128GB रोम के साथ। बात करें ओवरऑल कंक्लूजन की तो अगर इंडिया में ये बजट प्राइस में लॉन्च होता है Samsung Galaxy M32 तो बहुत ही जबरदस्त फोन होने वाला है, क्योंकि स्मार्टफोन का कैमरा, प्लेटफॉर्म, मेमोरी और बॉडी डिजाइनिंग काफी अच्छे हैं। सो ये थी आज की वीडियो। आशा है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करना ना भूलो। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो अभी सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस कर दें।